दोस्तों, ये कार एक राजा की बेटे की है, जो कि राजा ने उसके बेटे को उसके बर्थडे पर दी थी। इस कार में अब जंग लग गई है और राजा ने इस आदमी को इस कार को ठीक करने के लिए बुलवाया है। अगर ये इस कार को ठीक क्रेडिट है तो राजा इसको काफी पैसे देने वाला है, और अगर नहीं कर पाया तो राजा इसे फांसी दे देगा। जब तक यह इसे पूरा कर रहा है, अगर आपको भी कार पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसने पूरी कार की बॉडी ठीक करके उसको नया बना दिया, अब उसकी जान बच जाएगी।